أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين رحمه وخاتم رسله سيدنا ومولانا القاسم محمد الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قدنا صبحا ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين سورة الملک کی آخری آیت جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ اے لوگوں یہ بتاؤ یا اس کا ترجمہ الفاظ اور لفظی ترجمہ اگر کیا جائے کہ حبیب ان سے کہہ دو کہ اگر تمہارا پانی زمین چوس لے اور وہ زمین میں غائب ہو جائے تو پھر کون ہے جو تم کو پانی لا کر دے گا. اس کے بعد میں نے اس سلسلے میں چھٹے امام کی حدیث آپ کے سامنے پیش کی کہ جس میں چھٹے امام نے پانی کو تشبیہ دی ہے, اگر ہم اپنے الفاظ میں کہیں, وجود مبارک حضرت صاحب العصر والزمان سے. یہ آواز صحیح ہو سکتی ہے؟ چلنے دیں اس کو, چلنے دیں, چلنے دیں اس کو. ٹھیک ہے, پنکھا چلنے دیں, پنکھا چلنے دیں, کر دیں, کر دیں, کر دیں, کر دیں. نہیں چھوڑیں, چھوڑیں, رہنے دیجیے. اگر نہیں ہو رہا رہنے, مشکل نہیں ہے کوئی, مشکل نہیں ہے کوئی, زحمت ہوگی, چھوڑ دور پڑے محمد عالم محمد. لہذا میں یہاں پر یہ بات عرض کروں کہ اگر چھٹے امام کی روایت نہ بھی ہوتی, اگر چھٹے امام کی روایت نہ ہوتی کہ جو اس آیت کو وجود حضرت ولی اثر سے منسلک فرما رہے ہیں, اگر نہیں ہوتی آپ کے پاس روایت کہ جس میں آپ یہ کہہ سکتے کہ چھٹے امام نے اس آیت کو امام زمانہ کے وجود پر کہا ہے کہ صادق آتی ہے اور اس سے مراد امام زمانہ ہے, اگر یہ روایت نہ ہوتی تب بھی آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ اس آیت سے امام زمانہ کی مراد لی جا سکتی ہے. کیوں؟ کیونکہ وجود امام کی جو حقیقت ہے وہ السلام علیک یا عین الحیات, سلام ہو آپ پر ہے امام زمانہ, آپ زندگی کا چشمہ ہیں. یعنی کیا مطلب زندگی کا چشمہ ہیں؟ یعنی جو لوگ امام زمانہ کو نہیں مانتے کیا وہ زندہ نہیں ہیں؟ نہیں, وہ زندہ ہیں, لیکن قرآن مجید میں پروردگار عالم نے فرمایا وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لو کانوا یعلمون. اصل میں آخرت کا گھر جو ہے وہ ہے زندہ, جس میں زندگی ہے, اگر ان کو علم ہوتا. یعنی یہ کیا زندگی کہ صبح و شام انسان جہنم کے دروں میں پڑا رہے اور اس کے بعد زندگی اس کی عذاب میں گزرے, ہم فیہا خالدون, ہمیشہ کبھی عذاب سے چھٹکارا نہ ملے, اور اس کے بعد پروردگار فرمائے ثم لا یموت فیہا ولا یحیا, ان کی زندگی ایسی ہوگی کہ نہ یہ مردوں میں ہوں گے نہ یہ زندوں میں ہوں گے, نہ یہ مر پائیں گے نہ یہ جی پائیں گے. اور ایک زندگی وہ ہے کہ لہم فیہا ما یشاؤن, کہ ان کو وہ تمام چیزیں ملیں گی جو ان کا جی چاہے گا, ان کو وہ تمام چیزیں ملیں گی جس کی ان کو خواہش ہوگی, نتنے پھل ملیں گے, جنات تجری من تحتہا الانہار, کہ جس میں مسلسل نہریں رواں دواں ہوں گی. تو زندگی یہ ہے. ہم کہتے ہیں نا, جو لوگ باہر سے آتے ہیں یورپ امریکہ مغرب سے, وہ کہتے ہیں یہ آپ زندگی گزار رہے ہیں اس ملک میں, یہ زندگی ہے. تو اس کو ذرا آپ دے چلیے آخرت کے مسئلے پر. تو جو امام کی معرفت کے ساتھ عمل کرے گا اور پھر اسے موت آئے گی,
तो बहिश्त में जाएगा, उसकी कब्र में खुदा का नूर आएगा, उसकी कब्र में जन्नत की खिड़की खुलेगी। रिवायत के मुताबिक जन्नत के बागों में से एक बाग होगा। यानी ज़िंदा असल में वो है जो मारफत इमाम को रख कर दुनिया से जाए। लिहाजा अगर मारफत इमाम इस बात की ज़मानत देती है कि इंसान बहिश्त में जाए, जन्नत में जाए, तमाम नेमतें मिलें, तो ज़िंदगी ये है। जब ज़िंदगी इमाम के वजूद की बुनियाद पर है, इसका मतलब ये कि सबब हमारी हयात का इमाम है। जिस तरह से पानी सबब है ज़मीन पर ज़िंदगी का, उसी तरह से इमाम सबब हैं हमारी ज़िंदगी का। यानी इस तरह से एक गुफ्तगू करके नताइज को निकाल कर इस आयत को, हत्ता अगर इमाम सादिक की रिवायत ना भी हो, तो आप कह सकते हैं कि ये आयत इमाम ज़माना पर और आइम्मा मासूमीन पर मुंतबिक होती है। अब यहाँ पर मेहनत यानी आजमाइश है इमाम ज़माना का वजूद, इमाम ज़माना की गैबत और फ़लसफ़ा गैबत या आजमाइश है। इस सिलसिले में रिवायात मुतअद्दिद हैं, लेकिन जो रिवायत मैं पढ़ने वाला हूँ वो है तो अमीर मोमिनीन की नहजुल बलागा में, कि खुतबा दिया अमीर मोमिनीन ने और या तकरीर की खुतबा दिया या गुफ्तगू की। मौला उसके अंदर फरमाते हैं, इस जुमले से आपको इमाम ज़माना की अहमियत का अंदाज़ा होगा। मौला फरमाते हैं कि गदन तरोना अय्यामी व युक्शफ़ु लकुम अन सराइरी व तअरिफूनी बाद खुदू व मकानी व क़ियाम गैरी मकानी। दो चार जुमले हैं यहाँ पर, अगर देखा जाए चार जुमले। मौला फरमाते हैं कि गदन कल, युक्शफ़ु लकुम अन सराइरी, मेरी ज़ात में जो राज पोशीदा हैं उन पर से तुम्हारे सामने पर्दा उठेगा कल। ये कौन सी कल है, अभी मौला खुद समझाएंगे कौन सी कल है। ये वो कल नहीं है जिसका मतलब ये है कि जो 24 घंटे बाद दिन तुलू होगा, बल्कि इस कल को जनाब अमीर ख़ुद बयान फरमा रहे हैं कि इस कल से मुराद क्या है। युक्शफ़ु लकुम अन सराइरी, मेरे राजों पर से पर्दा कल उठेगा तुम्हारे सामने और तुम समझोगे। तारिफूनी बाद खुलू मकानी, और तुम कल समझ में आएगा तुम्हारे कि मैं क्या था जब तुम मुझे ना पाओगे। बड़ा अजीब जुमला है, कल समझ में आएगा। ये समझ में आई कल कौन सी है? ये कल वो है कि जब जनाब अमीर दुनिया से चले जाएंगे, तो मौला फरमाते हैं युक्शफ़ु लकुम सराइरी, कल तुम्हें पता लगेगा। बस तरौना अय्यामी, और तुम देखोगे मेरे दिनों को मेरे जाने के बाद। क्या मतलब मेरे दिनों को मेरे जाने के बाद? जब इंसान है तो उसके दिन है, जब चला गया दुनिया से तो फिर कहाँ से उसके दिन और कहाँ से उसकी रातें? आपका दिन उस वक्त तक है जब आप इस दुनिया में हैं, आपका दिन उस वक्त तक है जब आप इस जगह पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन अमीर मोमिनीन का मतलब ये है फरमाने का, अय्यामी यानी मैं जिन अय्याम और जिन रोज़ और शब के बारे में तुमसे गुफ्तगू करता था कि ये फितने आएंगे, ये तमाम मसाइल होंगे, तरौना अय्यामी, कल तुम्हें पता चलेगा कि जिन चीज़ों के बारे में मैं पेशनगोई करता था जब पेश आएंगी तो तुम्हारी समझ में आएगा कि मैं क्या था। युक्शफ़ु लकुम अन सराइरी, सराइर जमाए सरीरा की, यानी तमाम की तमाम छुपी हुई चीज़ें तुम्हारे सामने आएंगी। कब? कल तुम्हारे सामने आएंगी। व तारिफूनी बाद खुलूब मकानी, तुम्हारी समझ में उस वक्त आएगा कि मैं क्या हूँ कि जब मेरी जगह पर मेरी जगह खाली होगी। व क़ियाम गैरी मकामी, और मेरे अलावा कल कोई दूसरा जब यहाँ पर आकर बैठेगा तब तुम्हारी समझ में आएगा कि मैं क्या था। ये अमीर मोमिनीन जो गुफ्तगू फरमा रहे हैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो कि नहजुल बलागा में फरमाया कि तमाम की तमाम रियाया अपने बादशाह की शिकायत करती है कि हमारा बादशाह बुरा है, हमारा हाकिम बुरा है, जुल्म करता है। और मौला ने फरमाया मैं वो हाकिम हूँ जो तुम्हारी शिकायत कर रहा हूँ तुमसे। और इतनी ज़्यादा तकलीफ़ दी है लोगों ने जनाब अमीरुल मोमिनीन को कि जब ख्वाब में देखा जनाब रिसालत माब को, अब ये मैं कह रहा हूँ कि ख्वाब में देखा, अब वो क्या कैफियत थी खुदा जाने। जब देखा तो फरमाया कि या अली, कहा कि आपकी उम्मत ने मुझ पर बहुत जुल्म किया। फरमाया इनके लिए बद्दुआ की जाए। बद्दुआ की जनाब अमीर ने कि खुदाया मुझे इनसे बेहतर लोग दे और इनको मुझसे बदतर दे। तो उलमा पेशनगोई करते हैं कि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद कूफे में आया, हज्जाज इब्ने यूसुफ आया, एक से बढ़कर एक जालिम और जाबिर लोग आए कि जिनके अंदर रत्ती बराबर रहमत है जनाब अमीर नाम को नहीं थी। और जनाब अमीर को इनसे बेहतर मिले, यानी जाफर तैयार, रसूलुल्लाह, जनाब हमज़ा और जनाब अमीर शहीद होकर उनके पास चले गए।
तो लिहाजा ये जनाब अमीर के साथ वाकयात हुए और जनाब अमीर ख़ुद फरमा रहे हैं। यानी आप समझिए कि किस हद तक अमीर मोमिनीन को जीख कर दिया, जिच कर दिया, तंग कर दिया, कड़वे घूट सबर के पिलाए जनाब अमीर को, कि जनाब अमीर ये कहने पर मजबूर हो गए कि युग शफुल हकुमन सरायरी के व तरौन आयामी गदन, कल तुम देखोगे जो मैं तुम्हें बातें बताता था छुपी हुई वो तुम्हारी कल समझ में आएंगी, और जब मैं नहीं हूँगा तो तब तुम्हें समझ में आएगा कि मैं क्या था, और जब मेरे मकाम पर कोई दूसरा बैठेगा। खूब तवज्जो कीजिए, मौलाना अगर ये फरमा देते कि कल तुम्हें उस वक्त समझ में आएगा मैं क्या था, कि अगर ये फरमाते कि कल जब मैं नहीं हूँगा तो तुम्हारी समझ में आ जाएगा मैं कौन हूँ, लेकिन उसके साथ साथ ये जुमला भी फरमाया मैं नहीं हूँगा एक चीज़, दूसरी चीज़ वक़ियाम गैरी मकामी, मेरे अलावा कोई और यहाँ पर बैठा होगा। जब कंपैरिजन करोगे कि अली इब्न अबी तालिब कितनी रहमत का मरकज़ था, कितना रहमदिल था, कितना मेहरबान था, तुम्हारे हर जुल्म को बर्दाश्त किया, और जो मेरे बाद लोग आएंगे ना कूफे में वो रत्ती बराबर जुल्म तो क्या तुम्हारे उस नेक सुलूक को भी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि जो उनको गिना गुजरेगा। और फिर तारीख़ ने बताया हज्जाज इब्न यूसुफ क्या है, तारीख़ ने बताया वो उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद क्या है, तारीख़ ने बताया वो तमाम के तमाम ज़ालिम और जाबिर बादशाह और हुक्मरान कैसे थे। लिहाजा हमारी गुफ्तगू जो चल रही है वो किस पर चल रही है, वजूद हज़रत हुज्जत पर, ग़ैबत कुबरा और मोमिनी। पहली तकरीर के हवाले से सवाल हुआ, दूसरी तकरीर, तीसरी तकरीर के हवाले से अभी कि अक़ल के बारे में गुफ्तगू हुई थी, तो अक़ल को कैसे बढ़ाया जाए। सीधी सी बात है कि अक़ल को बढ़ाया जाए किस तरह से, हराम से बचकर और वाजिबात को अंजाम देकर बेहतरीन तरीके से। और एक और चीज़ वो ये कि हमेशा दुआ और मुनाजात की जाए, और इंसान वो चीज़ करे जिस पर आइम्मा ने बहुत ताकीद की है, और जो अगर कोई काम करे तो इमाम इतने ज़्यादा पसंद नहीं फरमाते थे उस चीज़ को। वो क्या चीज़ है कि वो चीज़ पूछो जो तुम्हारे काम की है, वो क्या चीज़ हमारे काम की है जो कब्र क़यामत में हमारे लिए मुफीद साबित होगी, वो चीज़ कौन सी चीज़ काम की है। अगर कोई बच्चा स्टूडेंट है तो उसकी तालीम के लिए बेहतर साबित हो, अगर कोई साहब नौकरी कर रहे हैं तो जिस शोबे में वो नौकरी कर रहे हैं उस शोबे के अंदर बेहतर हो। अक़ल को इंसान किस तरह से अपनी परवान चढ़ा सकता है कि अपनी अक़ल को वहाँ पर इस्तेमाल ना करे कि जो उसका इलाका नहीं है, जो उसका डोमेन नहीं है। मैं ज़बरदस्ती जाकर कहूँ कि मैं 5 साल एक दिल के डॉक्टर के पड़ोस में रहता था और मुझे पता है, मैं देखता था वो फलां दवा देते हैं, वो फलां दवा देते हैं, ये मेरा डोमेन नहीं है, ये मेरा इलाका नहीं है, ये मेरा महल्ला नहीं है, ये मेरे जाने की जगह नहीं है। 20 साल रहूँ, 50 साल रहूँ मैं दिल के डॉक्टर के साथ, मैं दिल का डॉक्टर नहीं बन सकता, लिहाजा मैं अपनी अक़ल को वहाँ ना जाने दूँ कि मैं नहीं था। तो ये और एक और चीज़ जो उलमा ने बयान फरमाई है हदीसों को देख कर, उसूल काफ़ी में हदीस है कि अगर कोई शख्स कुरान पढ़कर आइम्मा को हिदिया करे तो खुद ब खुद अक़ल उसकी बुलंद हो जाएगी। दूसरी चीज़ जो आइम्मा ने फरमाई है कि अक़ल की अलामत और निशानी में से है और अक़ल को बढ़ाया जा सकता है, खामोश रहने की आदत डालना। बाज़ लोग आपने देखा होगा महफिल में होते हैं, वो किसी को बोलने का मौका नहीं देते, यह आइम्मा ने नापसंद फरमाया है। ये अक़ल की बिलाहत की निशानी है, गबी होने की निशानी है, कुन ज़हन होने की निशानी है। आपका कोटा है इस दुनिया में हर चीज़ का, एक मिकदार है। महफिल में 20 आदमी बैठे हैं, आप बोल चुके, अब आप खामोश हो जाइए। अब बाज़ दफ़ा होता है कोई माहिर फ़न बैठा है, अब उससे सवाल किया जा रहा है तो वही बोलेगा, ये एक अलग चीज़ है। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि जो, और फिर उसके बाद तफसील से अगर आपको देखना है तो किताबुल अक्ल वल जहल, उसूल काफ़ी में, कि जहाँ पर जहल के कौन से लश्कर हैं, अक़ल के कौन से लश्कर हैं। तो ये चीज़ इंसान करे और अपनी ज़बान को ज़िक्र खुदा के साथ मशगूल रखे। गुस्से पर काबू पाना ये एक अक़ल की अलामत है, इन्फाक करना ये अक़ल की अलामत है, कुरान पढ़कर आइम्मा को हिदिया करना इससे अक़ल बढ़ती है, अव्वल वक्त नमाज अदा करने से, यानी ये तमाम अज्ज़ा तश्कील देते हैं एक कुल को कि जो इंसान की अक़ल आगे बढ़ती है। दुरूद भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद। अब यहाँ पर आपने तवज्जो फरमाई कि जनाब अमीर कह रहे हैं जब मैं कल नहीं हूँगा तब तुम्हारी समझ में आएगा। तो ये जनाब अमीर सिर्फ अपने बारे में नहीं कह रहे, बल्कि इमामत की खसूसियत ये है कि जब इमाम सामने ना हो तब लोगों की समझ में आता है कि कौन सा गौहर बेशबहा हमारे हाथ से चला गया। लेकिन जनाब अमीर की ज़ात में खसूसियत एक है, वो क्या खसूसियत है, वो खसूसियत ये है कि जनाब अमीर ज़ाहरी लिहाज से भी हाकिम है और बातिनी लिहाज से भी हाकिम है।
بقیہ آئمہ میں سوائے امام حسن مشتبہ علیہ السلام کے اور دیگر آئمہ میں سے کسی کو حکومت نہیں ملی، 6 مہینے امام حسن علیہ السلام کی حکومت رہی ہے۔ لہٰذا مزید خصوصیات، کب علم ہوتا ہے انسان کو؟ کہ جب انسان ایک امام معصوم کو، جو باطن پر، دلوں پر جس کی حکومت ہے، غیب پر جس کی حکومت ہے، اس امام کو ظاہری لحاظ سے حکومت کرتے ہوئے دیکھے اور سمجھے کہ کس طرح سے وہ امام اپنے علم لدنی کے ذریعے معاشرے کو فلاح و بہبود کی طرف لے کر جا رہا ہے اور کس طرح سے وہ اپنے معاشرے کے لوگوں کی تربیت فرما رہا ہے، یہ ایک نقطہ۔ لہٰذا اسی چیز کے ذریعے آپ آئیے امام زمانہ تک۔ امام حسن، امام امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام اگر فرما رہے ہیں کہ کل تمہیں سمجھ میں آئے گا کہ میں کون تھا، باوجود اس کے کہ امام حسن مشتبہ ہیں، لیکن اس کے باوجود جناب امیر کی شخصیت ایسی ہے ظاہری اور باطنی لحاظ سے کہ وہاں پر امام امیر المومنین ایک خطرے کی گھنٹی بجا رہے ہیں گویا کہ، اور کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تمہیں کل سمجھ میں آئے گا۔ جس امام کے بعد 11 امام مزید آئیں گے، وہ کہہ رہا ہے دیکھو میرے بعد اب کوئی تمہیں ایسا نہیں ملے گا۔ تو یہ بتائیے کہ جس امام کے بعد اب کوئی امام نہیں آئے گا تو اس کی کتنی ضرورت ہے ہم کو، اور اس کے وجود کے ہم کتنے محتاج ہیں، اور اس کے ساتھ تعلق، اتصال، ارتباط برقرار کرنے کے لیے ہمیں کتنی شدید ضرورت ہے۔ اب اس امام کے علاوہ کوئی امام نہیں آئے گا، جو کچھ ہے بس یہی ہے۔ اگر غلطی ہو گئی، امام حسن مشتبہ کی معرفت ہم نہیں رکھ پائے، ٹھیک ہے، شہید ہو گئے، امام حسین تک آ گئے، امام حسین چلے گئے، امام سجاد کے پاس آ کر سیکھ لیا، لیکن جب امامت کا سلسلہ ختم ہو جائے گا تو تب آپ کس کے پاس جائیں گے؟ لہٰذا یہاں سے ایک امام زمانہ کے بارے میں جو گفتگو ہے وہ، ایک کروٹ لیتی ہے یہاں پر اور پھر گفتگو آگے بڑھتی ہے۔ اچھا، میں کل کی تقریر کو دہرا دوں کہ امام نے کیا فرمایا، امام رضا نے کیا فرمایا، امام حسن عسکری نے کیا فرمایا، آپ کو یاد ہے کل کی گفتگو کہ غیبت کبریٰ میں کیا کرنا ہے؟ غیبت کبریٰ میں ایک اہم ترین چیز، 3 چیزیں بتائیں امام نے۔ فرمایا کہ دیکھو، من اخذ اللہ عہدہ لولایتنا، ایک تو یہ چیز، ووفقہ اللہ للدعاء بتعجیل فرجہ، اور تیسری چیز کیا بیان فرمائی کہ ثبتہ علی القول بامامتہ۔ جب احمد ابن اسحاق نے پوچھا کہ ابن رسول اللہ یہ بتائیے کہ آپ نے فرمایا لا ینجو من الحلکت، سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے 12ویں کی غیبت کے ایام میں، بچیں گے کون لوگ؟ جن میں یہ 3 خصوصیات ہوں گی۔ پہلی خصوصیت کیا؟ کہ من اخذ اللہ عہدہ لولایتنا۔ پہلی خصوصیت یہ ہوگی کہ خدا جس انسان سے ہماری ولایت کے عہد کو لے لے گا، اس کی پہلی خصوصیت یہ ہے۔ اگر آپ نے غیبت کبریٰ میں ولایت آئمہ علیہ السلام کے سلسلے میں خدا کو عہد و پیمان باندھ لیا، خدا کے ساتھ، خدا نے آپ سے عہد کو لے لیا، ایگریمنٹ ہو گیا، تو پہلے مرحلے کو آپ نے طے کر لیا۔ 2 مرحلے اور ہیں۔ دوسرا مرحلہ کون سا؟ الدعاء بتعجیل فرجہ، اللہم عجل ولیک الفرج، پروردگار امام کے ظہور کو جلد فرما، مسلسل دعا کرتا رہا انسان، یہ دوسری خصوصیت۔ تیسری خصوصیت، وفقہ اللہ للدعاء بتعجیل فرجہ، یہ دوسری۔ تیسری، ثبتہ اللہ علی القول بامامتہ، 12ویں کی امامت پر خدا جس کو باقی رکھے۔ تو غیبت کبریٰ کی ذمہ داریوں کے حساب سے بات ہوئی تھی، کل کی گفتگو سے رب دے دوں کہ کہا جاتا ہے کہ نہیں، دیکھیں آپ پائلٹ بھی بنیے، انجینئر بنیے، ڈاکٹر بنیے، سب بنیے، بالکل بنیے، لیکن خدا کے لیے یہ سوچ کر مت بنیے کہ امام کو ضرورت ہوگی اے سی سی اے کی، اکاؤنٹنٹ کی، ایم بی اے کی۔ آپ محنت، جان توڑ محنت کر کے بنیے، آگے بڑھیے، لیکن امام کو ان 3 چیزوں کی ضرورت ہے سرکار، جو امام خود بتا رہے ہیں۔ مولانا صاحبان کو جب نماز پڑھوانی ہوتی ہے نا لوگوں سے، کہتے ہیں امام حسین نے کیوں شہید ہوئے، نماز کے لیے تو شہید ہوئے۔ ایک روایت دکھاؤ مجھے کہیں پہ لکھاؤ کہ نماز کے لیے شہید ہوئے۔ آپ کو بچوں کو نمازی بنانا ہے، آپ کہیے امام حسین نے تیروں کی بوچھاڑ میں نماز پڑھی، آپ کہیے زہیر ابن قین نے امام کی نماز کو بچایا تیر کھا کر، آپ کہیے بی بی زینب نے نماز شب کو ترک نہیں کیا دروازہ کوفے کے پیچھے۔ یہ نوجوان بچے نماز پڑھنے لگیں گے، لیکن جو چیز نہیں کہی امام نے وہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اور اس کے بعد ایک تانتا بندھا ہوا ہے، ایک قطار ہے، بہت لمبی چوڑی صف ہے کہ امام نے اس لیے قربانی دی، امام نے اس لیے قربانی دی۔ اور بعض دفعہ استدلال ایسا ہوتا ہے جس میں سے
कयास के तअफ्फुन की बदबू उठ रही होती है, वो कयास जो अहले बैत ने जिसको मना किया है, जिससे वो कयास जिससे जिसको अहले बैत ने ठुकराया है, और बाकायदा गुफ्तगु है छठे इमाम की अपने दौर के बड़े बड़े उलमा के साथ, कि जहाँ पर इमाम ने उनके इज्तिहाद के तरीक़े को गलत साबित किया कि तुमने ये जो काम किया क्योंकि तुम मुज्तहिद हो, इज्तिहाद कर रहे हो अपनी अक्ल के ज़रिए, रिवायत के दायरे को सामने रख कर इज्तिहाद करो। और हमारे मोमिन की भी यही गलती है, क़िबला ये रिवायत मौजूद है, हमारे मर्ज़े ने यह फतवा दे दिया, कैसे दे दिया, रिवायत तो सही है। सरकार आप एक रिवायत को देख कर बात कर रहे हैं, मर्ज़े कई रिवायतों को जोड़ कर बात करता है, तो वो जो दूसरा मर्ज़ है उसने क्यों हराम कहा है इस चीज़ को, उसका इज्तिहाद इस तरह से था। अब ये एक अलग गुफ्तगू है कि इज्तिहाद की हकीकत क्या, इज्तिहाद कहते किसे हैं और ये इख्तलाफ क्यों होता है, ये हमारा मौजू नहीं है। लिहाजा आप तवज्जो फरमाइएगा कि इमाम के बारे में, और इमाम ने जो फरमाया कि 12वीं की गैबत में तुम्हें ये तीन काम करने हैं, खूब फिर तवज्जो के साथ सुनिए, अखज़ल्लाहु अहदहु लविलायतिना, हमारी विलायत का अहदो पैमान खुदा जिससे ले ले, तो सबसे अहम तरीन चीज़ है विलायत। दूसरी चीज़ क्या, दुआ करते रहना 12वें के ज़ुहूर के लिए और 12वें की सेहत और सलामती के लिए। अच्छा, अब यहाँ पे मजाक उड़ाया जाता है कि साहब इमाम ज़माना को क्या ज़रूरत है हमारी दुआ की, सेहत और सलामती की, और क्या क्या बातें, और इमाम के लिए सदका क्यों निकालें और क्या करें। ये बेचारे ये नहीं जानते कि हम ये नहीं कह रहे कि इमाम हमारे मोहताज हैं, हम साबित करना चाहते हैं कि हमारा दिल इमाम के दिल से जुड़ा हुआ है। हम ये साबित, आप मुझे ये बताइए कि नोहा खान मरसिया पढ़ने वाला ये नोहा क्यों लिखता है कि मौला अब्बास पानी ना ला पाए, क्यों अपना क्यों इजहार करा, सबको पता है ना क्यों हर साल नए नए नोहा आते हैं, हज़रत अब्बास पानी ना ला पाए, जनाब सैयदुश्शोहदा ने पानी लाने का हुक्म दिया, मौला अब्बास पानी नहीं ला पाए, क्यों नोहा खान मुसलसल नोहा लिख रहा है, क्यों आप मुँह पीट पीट के मातम करते हैं। आप अगर मातम करेंगे तो क्या तारीख बदल जाएगी, मौला अब्बास क़याम में पानी ले आएंगे, या हज़रत अब्बास को नौज़ुबिल्लाह कोई फ़ायदा होगा? नहीं सरकार, आप अपने दिल की तड़प और कर्ब को बताते हैं कि तारीख़ के उस गोशे में अगर मैं होता तो पूरी कोशिश करता कि पानी चला जाए। या लैतनी कुंतु माअहुम, मज़हब तशय्यु की बुनियाद यह है कि तारीख़ के फासलों को समेट कर अपने आप को इमाम वक्त से जोड़ो, अपने आप को 61 हिजरी में लेकर जाओ, 61 हिजरी की करबला में, करबला को 2022 में मत लेकर आओ। या लैतनी कुंतु माअहुम, काश उनके साथ होता तो मैं फौज़े अजीम पर फाइज होता। लिहाजा तीन चीज़ें सुन लें हमारे बच्चे और बच्चियां, नौजवान बच्चे और बच्चियां, कि विलायत का अहद लिया हो खुदा ने आपसे, दुआ की तौफीक दे खुदा आपको, और 12वें की इमामत पर आपको साबित कदम रखे। अगर ये आपने हदीस यहाँ तक सुन ली तो चलिए दोबारा इमाम रज़ा की उस हदीस की तरफ कि जिसमें इमाम रज़ा ने रयान इब्न शबीब से 8 जुमले बयान फरमाए। पहली मुहर्रम, रयान इब्न शबीब हारून रशीद का बिरादर नस्बती, यानी हारून की जौजा का भाई, यानी मामून का क्या लगा, मामू है ना, ये आया रयान इब्न शबीब इमाम खुरासान में आया, और इमाम ने खुद गुफ्तगू शुरू की कि मुहर्रम का महीना पहला, मेरे अल्फाज में पहली मुहर्रम है आज, और 8 जुमले बयान फरमाए, बनो सबसे पहला जुमला बयान फरमाया मुहर्रम की अहमियत के बारे में। देखिए गुफ्तगू इमाम ज़माना पर ही है, लेकिन आपको मैं इस हदीस में ख़ास नुक्ता है जो मैं आपकी तरफ, जिसकी तवज्जो आपकी जानिब, आपकी तवज्जो उस जानिब लेके जाना चाहता हूँ, तवज्जो सुनिएगा। इमाम ने पहले कहा देखो महीना कौन सा था, क्या खसूसियत थी, शख्स कौन था, उसके साथ कौन थे, फिर उसके साथ हुआ क्या, किसने किया, साथियों की क्या कैफियत है, यानी ये तमाम शकूक और ये तमाम मराहिल इमाम ने तय किए 8वें इमाम ने, तो 8 जुमले निकल कर आए हैं। इमाम ने कोई भी जुमला अलायज़ु बिल्ला बिला वजह बयान नहीं फरमाया है, पहले मुहर्रम के ऊपर रोशनी डाली, कहा कि मुहर्रम का महीना वो था, कानू अहलुल जाहिलियत, कानू वो जो जाहिलियत के ज़माने में लोग थे ये मुहर्रम की तकरीम करते थे, लेकिन फर्जंद रसूल को कत्ल किया गया, यानी काफिर तलवार जमीन पर रख दे, मुसलमान रसूल के नवासे का गला काटे, यानी ये उस काफिर से भी बदतर है। फिर क्या फरमाया, ज़िबह सैयदुश्शोहदा की कैफियत के किस तरह से शहीद किया गया ये बयान फरमाया। खूब तवज्जो फरमाई आपने, लिहाजा कोई नादान अक्ल का मारा, अक्लो होश और इदराक और इल्म से दूर जाहिल आपको मैसेज करे कि हम कत्ल की कैफियत को देखने में लग गए, मकसद भूल गए,
तो समझ लीजिए कि इसकी फिक्र हजरत अबिल हसन अली इब्न मूसर रजा से टकरा रही है। वापस फेंकिए उस एसएमएस को जहां से आया है कि हम गिनेंगे इमाम के बदन के जिस जख्म को, जाफिर तैयार के जख्मों को जनाब अब्दुल्ला इब्ने उमर इब्ने खत्ताब ने गिना है जंगे मूता में। यह दस्तूर है कि जख्म सीने पे लगे या पीठ पर, भागते हुए लगे या हमला करते हुए, और कितने लगे और हर तरफ से लगे। सरकार ये एक ट्रेडिशन है, एक कस्टम है, एक रिवायत है, एक रीत है, ये बहादुर शहीद के लिए एक बायस तुर्रा इम्तियाज है। लिहाजा खूब और जब इमाम तवज्जो फरमाए कहा कि इस तरह से ज़िबा किया गया हमारे जद को, और फिर उसके बाद फरमाया 18 बनू हाशिम ऐसे थे कि ज़मीन पर उस वक्त उन जैसा कोई न था। आप तवज्जो फरमा रहे हैं, ज़मीन पर उन जैसा कोई नहीं था, पूरे कुरै खाकी पर उन जैसा, उन 18 जैसा कोई नहीं था। यानी जो सैयद शहदा के यार और यावर और असहाब अंसार शहीद हुए वो भी इन जैसे न थे। आप हुर्र इब्न यज़ीद रिहाई मामूली इंसान हैं, हबीब इब्न मज़ाहिर मामूली शख्स हैं, आबिस इब्न शबीब शाकरी, मुस्लिम इब्न उसजा, बुरैद, ये तमाम हस्तियाँ मामूली इंसान हैं जो चेहरों पर अपने तीरों को रोके सीनों पर। इमाम रज़ा फरमा रहे ये भी बनू हाशिम के 18 जवानों की तरह नहीं थे। लिहाजा फिर इमाम ने फरमाया, फिर फरमाया कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम खुदा से मुलाकात करो, गुना झड़ जाएं, तो हुसैन के जाहिर बनो। फिर फरमाया जब भी कातिल याद आए लानत करो। फिर फरमाया पानी पियो, इमाम हुसैन को याद करो। फिर फरमाया जब भी हुसैन के साथियों की याद आए तो दुआ करो कि खुदा मुझे उनके साथ अगर काश मैं होता। खूब तवज्जो कीजिएगा, मौलाना ने यह नहीं कहा कि मुझे इमाम हुसैन के साथियों के साथ मशहूर करे खुदा, ये दुआ नहीं सिखा रहा इमाम। ये दुआ मांगिए बिल्कुल, अब कल कोई सवाल करेगा मौलाना क्या ये दुआ गलत है, अरे भाई दुआ गलत नहीं है, इमाम के अल्फाज से बात हो रही है। या लैतनी कुंतु माहुम, काश उनके साथ होता, काश उनके साथ होता। यानी अगर इमाम हुसैन तक पहुंचना है तो देखो इमाम हुसैन के असहाब ने इमाम हुसैन को किस तरह से समझा, जाना और माना, इनके वसीले से इमाम तक पहुंचने की तमन्ना रखो। ये मामूली असहाब नहीं है, लेकिन इनकी तरह ये भी बनी हाशिम की तरह से नहीं है। फरमाया हुसैन इब्न अली के कातिल पर लानत किया करो, और फिर उसके बाद फरमाया तमाम ये चीज़ें फरमाई, फिर आखिर में कहा इब्न शबीब अगर तुम चाहते हो कि तुम जन्नत में हमारे साथ आला इल्लीन में रहो और जिस मकाम पर हमें रहो, तो देखो अलैका बे विलायतना, तुम पर लाजिम है कि हमारी विलायत से बड़े होशियार, हमारी विलायत से बड़े ख़बरदार, हमारी विलायत को छोड़ना नहीं, ये नहीं फरमा रहे इमाम। देखो इत्तसिल बे विलायतना, ये अरबी का जुमला है सरकार, अलैका बे विलायत है। मैंने कल इस पर गुफ्तगू की, अलैका बे तिलावतिल कुरान, अलैका बे सलातिल लैल, अलैका बे फलान, अलैका बे इकरामिल वलद, अलैका बे इकरामिल वालिदैन, अलैका बे फलान, अलैका बिल हज, वलिल्लाहि अलन्नास, अल्लाह की खातिर लोगों पर है। खुदा ने ये नहीं कहा कि कतब अलैकुमुल हज, खुदा ने ये नहीं कहा अल हज वाजिबुन, लिल्लाहि अलन्नास, लोगों की गर्दन पर आ चुका है, एक अजीब बोझ डाल दिया है खुदा ने, जिम्मेदारी है। लिहाजा अलैका बे विलायत है ना, तुम पर लाजिम है। यानी पहले जुमले में नहीं फरमाया इमाम ने, दूसरे में भी नहीं, तीसरे में नहीं, चौथे में नहीं, पांचवें में नहीं, छठे में नहीं, आठवें जुमले में आकर जब इमाम अपनी गुफ्तगू को समेट रहे हैं तो आखिरी जुमला खितामुहु मिस्क, यानी जब मोहर लगती है आखिर में अख्ताम होता है तो मोहर लगे मुश्क की खुशबू की, जिससे इस हदीस से खुशबू आए, वो किसकी खुशबू, विलायत अहले बैत की, अलैका बे विलायत ना, तुम पर लाजिम है कि हमारी विलायत से जान जोखों में डालकर, तुम पर लाजिम है कि हमारी विलायत से कोई दकीका फुरुगुजाश ना करना, हर जतन कर लेना, हर पापड़ बेल लेना, देखो खबरदार हमारी विलायत को हरगिज ना छोड़ना। ये इमाम इतनी ताकीद क्यों कर रहे हैं, ये इमाम ने तमाम जुमलों में नहीं कहा, इस जगह आकर कहा अलैका बे विलायत ना, क्योंकि खुदावन तबारक व ताला फरमा रहा है, क्योंकि 11वें इमाम फरमा रहे हैं कि गैबत कुबरा में जो लोग बचे रहेंगे बर्बादी से, जो लोग जहन्नम से बचेंगे, उनकी पहली शर्त यह है इल्ला मन अखज़ल्लाहु अहदहू लविलायत ना, कोई हलाकत से नहीं बचेगा गैबत कुबरा में मगर यह कि खुदा जिससे हमारी विलायत का अहद लेगा, और लेगा किससे, जो देगा अहद को उससे लेगा ना, जिसके पास विलायत है ही नहीं वो देगा कैसे। लिहाजा इमाम फरमाया अलैका बे विलायत है ना, तुम पर लाजिम है कि हमारी विलायत पर कारबंद रहो, पाबंद रहो। और फिर फरमाया व फ़राह लफ़रा है ना व हज़ुन लहज़्न ना, हमारे गम में गमगीन रहो, हमारी खुशी में खुश रहो। और फिर कल का जो मेयार दिया था मैंने आपको इमाम के कलाम की रोशनी में कि अगर कोई शख्स किसी पत्थर से मोहब्बत रखेगा खुदा क़यामत में उसको उस पत्थर के साथ महशूर करेगा।
अब यहाँ से आपने हदीस सुनी, दोबारा चलिए या अपना रसूलुल्लाह, बारहवा इमाम कौन है आपके बाद? अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी आए हैं कुम से उठकर, रह रहे हैं सामिरा में। इमाम ने क्या, कल का वाक़या याद है, जल्दी से गए, बच्चे को लेकर आए 3 बरस के, उसका चेहरा चांद की तरह चमक रहा है, गुफ्तगू हुई, कहा ये मेरा बेटा है, तुम्हारा एहतराम आइम्मा करते हैं अहमद इब्ने इसहाक, तुम्हारा इकराम और इज्जत तुम्हारी खुदा करता है, लिहाजा मैंने अपने बारे में को दिखाया, अपने बेटे को दिखाया, हज़रत हुज्जत को, साहिब अशरफ़ ज़मान को दिखाया। और फिर उसके बाद क्या फरमाया था 11वें इमाम ने, ला यंजू मिनल हलाकते, हलाकत से कोई नहीं बचेगा। इस हलाकत का मतलब यह है कि सबको मौत आ जाएगी क्या? नहीं सरकार, ये मौत वाली हलाकत नहीं है। इस हलाकत का मतलब यह है कि राह खुदा से दूर हो जाना, सिरात मुस्तकीम से भटक जाना। क्या फरमाया, इन ला यंजू मिनल हलाकते, हलाकत से कोई नहीं बचेगा, इल्ला मन अखज़ अल्लाह अहदहु लविलायतिना, मगर वो बचेगा कि जिससे खुदा ने हमारी विलायत का अहद लिया होगा। इमाम फरमाने 11वें इमाम। अब आप इस हदीस को जोड़िए 8वें इमाम के जुमले से, देखो खबरदार हमारी विलायत को मत छोड़ना। इमाम फरमा रहे हैं 8वें इमाम, मतलब क्यों, आपकी विलायत में क्या चीज़ है? शायद इमाम रजा फरमाएं, शायद इस सवाल के जवाब में कि ये मेरे बेटे और पोते हसन अस्करी से पूछना कि देखो गैबत कुबरा में सिर्फ वो बच सकेगा जिसने हमारी विलायत का अहद खुदा को दिया हो। और विलायत क्या है, फिर वो बात विलायत के अंदर आ गई, मोहब्बत और दुश्मनों से नफरत। और फिर क्या फरमाया, अलैका बिलवलायतना, हमारे गम में गमगीन रहना, हमारे खुशी में खुश रहना। और फिर क्या फरमाया, ये जब चीज़ें फरमा ली तो अब सूरह मुजादला की आयत, कल वाली आखिरी आयत, जो खुदा के दुश्मन, खुदा और रसूल के दुश्मन से दुश्मनी रखेगा, और खुदा और उसके रसूल के दुश्मन से दुश्मनी रखेगा, बात इससे कहीं बारीक की खुदा ने, यानी अपने दिल से रत्ती बराबर भी अगर दुश्मन खुदा और दुश्मन रसूल खुदा की मोहब्बत है, रत्ती बराबर फेंको निकाल कर, नहीं निकल रही, नहीं निकल रही, तो जहन्नम के लिए तैयार हो जाए। परवरदिगार ये क्यों भाई, ऐसा ही है, हमने आदम को नहीं छोड़ा, तुम क्या चीज़ हो, एक शजरा खा लिया था हम आदम को, हमने निकाल दिया जन्नत से, खुदा कह सकते हैं ना ये। और यही जुमला जो मैंने कहा आपके सामने, जनाब रिसालत माम ने यही जुमला खुतबा गदीर में इरशाद फरमाया जनाब आदम के लिए, अगर जुमले पर एतराज़ है तो वो जुमला जाकर पढ़ लीजिएगा, मैंने बगैर रेफरेंस के अब रेफरेंस दे दिया कि खुदा ने एक गलती की वजह से जन्नत से निकाल दिया आदम को, और वो गलती थी। फिर रसूल खुदा ने तफसील के साथ गुफ्तगू फरमाई रिसालत माम ने, लिहाजा आप इस बात पर तवज्जो कीजिए कि विलायत और फिर उसके बाद सूरह मुजादला, कि जो लोग क़यामत पर और तौहीद पर ईमान रखते हैं वो अपने दिल में मवद्दत नहीं रखते। खुदा ने ये नहीं कहा 20% रख लेते हैं चलेगा, हम कबूल कर लेंगे, 0.031% चलेगा, वर्जन इसका 1.0.2 अगर मवद्दत का हो वैसे चलेगा, नहीं सरकार 100%, यानी दिल में कोई जगह ना हो कि जिसमें मोहब्बत अहले बैत ना हो। अगर कहीं पर मोहब्बत अहले बैत के साथ दुश्मन अहले बैत की मवद्दत है, खुदा कह रहा है ला तजिदु कौमन युवादून मन हादल्लाह व रसूला, जो लोग क़यामत पर और खुदा पर ईमान रखते हैं उनके दिल की ये कैफियत होती है कि वो दुश्मन खुदा और दुश्मन रसूल खुदा की मवद्दत को नहीं रखते। अभी मोहब्बत अहले बैत की बात नहीं हो रही, सबसे पहले निकालिए उलाएका कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान व अय्यदहुम बिरूहिम मिन्हु व युदखिलुहुम फी जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। अब आपकी समझ में आया कि गैबत कुबरा में आपको चाहिए ताईद रब्बानी, ताईद रब्बानी मतलब खुदा की मदद चाहिए कि खुदा दिल को रखे सिरात मुस्तकीम पर। कैसे रखे खुदा दिल को सिरात मुस्तकीम पर, कि खुदा अगर खुद मेरे दिल पर आकर ईमान की तहरीर लिख दे कि ये दिल मोमिन का है, अब कोई इस दिल में शिर्क नहीं डाल सकता, अब कोई इस दिल में निफाक नहीं डाल सकता, तो लिखवाइए खुदा से तहरीर, कहिए खुदा लिख, खुदा कह रहा है कुरान में उलाएका कतबा फी कुलूबिहिम अल ईमान, खुदा ने ईमान इनके दिलों पर लिख दिया है, खुदा लिख दे, दुआ मांगते रहिए। खुदा कहेगा दुआ मत मांगो, देखो बात सुनो, हमारे और हमारे हबीब के दुश्मन की मवद्दत को दिल में मत रखो, हम तुमने हमारे हबीब के दुश्मन की मवद्दत को दिल से निकाला, हमारे हबीब के दुश्मनों की मोहब्बत को दिल से निकाला, हम खुद आगे बढ़कर तुम्हारे दिल पर ईमान की तहरीर लिखेंगे। जब खुदा आपके दिल पर ईमान की तहरीर लिख देगा तो अब उसके बाद कोई आपके दिल पर शिर्क और निफाक की तहरीर तो क्या नुक्ता भी नहीं लगा सकता। तो अब आपने तवज्जो की किस तरह से 8वें इमाम की हदीस जुड़ रही है इमाम हसन अस्करी की हदीस से, किस तरह से इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की हदीस जुड़ रही है कुरान की आयत से, बल्कि मैं यूं कहूँ जुड़ नहीं रही सरकार, ये खुद इसी आयत की तफसीर है।
اب جب یہاں پر خدا نے ایمان کی تحریر لکھ دی، اس کے بعد اگلا مرحلہ کیا ہے؟ اگلا مرحلہ یہ ہے کہ وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ، اور خدا مدد فرمائے گا، تائید کرے گا، اپنی جانب سے ایک روح بھیج کر، اپنی جانب سے ایک روح بھیج کر مدد فرمائے گا. جب اپنی جانب سے ایک روح بھیج کر مدد فرمائے گا. اچھا خدایا، جب تو نے ایمان کی تحریر لکھ دی تو مدد کی کیا ضرورت ہے؟ سوال تو ایک لوجیکل منطقی بنتا ہے نا، کہ جب خدا نے لکھ دی تحریر میرے دل پر ایمان کی یا آپ کے دل پر، تو یہ اپنی روح کیوں بھیجے گا کہ مدد کرو اس کی؟ کیونکہ جب ایمان والا مومن بنتا ہے انسان، تو بہرحال تصویلات شیطانی ہیں، جھکڑ چلتے ہیں شرک اور نفاق کے. پودا لگا دیا خدا نے آپ کے دل میں ایمان کا، بڑا بھی ہو گیا، لیکن جو کسان کرتا ہے کہ اس پودے پہ سے بوسیدہ پتے اور اس پودے اور درخت میں سے وہ پتے جن پہ کیڑا لگ گیا ہو، کانٹ چھانٹ کرتا رہتا ہے، کیڑے مار دوائیں چھڑکتا ہے کہ نہیں چھڑکتا، اس کو پرندوں سے محفوظ رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا، کوئی ایسا کیڑا نہ لگ جائے. تو اس لیے تائید کی ضرورت ہے. جب بھی نفاق اور شرک کے جھکڑ چلیں گے طوفانی، تو خدا آپ کی مدد کرے گا اپنی تائید کے ذریعے. تائید کیوں کرے گا؟ تاکہ اس تحریر کو بچا سکے. لہٰذا یہاں تک اگر ہم سمجھ، لیکن اب یہاں سے آئیے، جناب امیر نے جو فرمایا، اور کتاب روایت ہے، یہ اصول کافی میں بھی ہے اور غیبت نعمانی میں بھی ہے، دونوں کتابیں تقریباً اپنی ہم عصر ہیں. غیبت کبریٰ میں لکھی گئی ہیں دونوں کتابیں، یہ اصول کافی بھی اور غیبت نعمانی بھی. اس کے اندر جناب امیر فرماتے ہیں کہ لَتُغَرْبَلُنَّ غَرْبَلَةً وَلَتُبَلْبَلُنَّ بَلْبَلَةً. تُبَلْبَلُنَّ کا مطلب یہ ہے کہ تشویش، پریشانی ضرور ضرور آئے گی تمہارے ذہنوں میں، ایک عجیب قسم کی پریشانی. اور پھر اس کے بعد فرمایا لَتُغَرْبَلُنَّ غَرْبَلَةً، اور اس کے بعد تمہیں بڑے عجیب انداز سے کیا کیا جائے گا؟ چھانا جائے گا. کس طرح سے چھانا جائے گا؟ اس انداز سے چھانا جائے گا کہ یہ امتحان ہوگا. واقعہ کیا ہوا؟ واقعہ یہ ہوا کہ واقعہ یہ ہوا کہ جس دن خلیفہ سلیم دنیا سے گئے تو جناب امیر کی بیعت ہوئی، ممبر پر چڑھے، اور ممبر پر چڑھ کے خطبہ جو دیا یہ اس کے الفاظ ہیں. کہا کہ لَتُبَلْبَلُنَّ بَلْبَلَةً وَلَتُغَرْبَلُنَّ غَرْبَلَةً، تمہیں بڑے خطرناک طریقے سے ضرور ضرور چھانا جائے گا، اور بڑے خطرناک طریقے سے ضرور ضرور تمہاری روح پر، دل پر، دل، روح، نفس، دماغ، یہ میرے الفاظ ہیں، مولانا نہیں فرمایا، ایک تشویش تم پر طاری ہوگی، ایک پریشانی تم پر طاری ہوگی، ایک اضطراب تم پر طاری ہوگا. اور اس کے بعد مولا نے فرمایا واللہ ما کتمت وسمتا، خدا کی قسم میں نے کوئی نشانی تم سے نہیں چھپائی. یعنی کیا مطلب؟ کس چیز کی؟ کوئی نشانی. جتنی بھی نشانیاں ہیں کہ تمہارا ایمان بگڑے گا اور تم صراط مستقیم سے ہٹ جاؤ گے، وہ تمام کی تمام میں نے تمہیں بتا دی. اور پھر فرمایا جناب امیر نے کہ تم آج کے دن خود ممبر پہ بیٹھے ہیں، کہا آج تمہاری حالت ایسی ہی ہے کہ جب رسول خدا کو رسالت ملی تھی اور رسول خدا رسول بنے تھے تو تم اسی دن کی طرح پلٹ چکے ہو. یعنی وہ تمام زحمتیں جو رسول خدا کو کرنی پڑی ان لوگوں کو مسلمان اور مومن بنانے میں، اب جناب امیر نفاق اور شرک خفی سے نکال کر ان کو توحید کے مرحلے پر لائیں گے. لہٰذا کوئی یہ نہ سمجھے کہ جناب امیر کے زمانے میں تمام لوگ مسلمان تھے. جناب امیر فرما رہے ہیں کہ تمہاری حالت وہی ہو چکی ہے جو رسول خدا جس دن رسول بنے تھے تمہاری حالت وہ تھی. اور اس کے بعد جناب امیر نے ایک عجیب جملہ کہا وَلْيَسْبِقَنَّ سَابِقُونَ كَانُوا قَصَرُوا يَقَصَّرُوا، اور فرمایا ضرور ضرور آگے نکلیں وہ لوگ اس دوڑ میں جیت جائیں کہ جو پیچھے تھے اور پیچھے رہ گئے تھے، وہ ضرور اس دوڑ میں آگے نکل کر جیت جائیں گے. وَلْيَخْسُرُنَّ سَبَّاقُونَ كَانُوا سَبَقُوا، اور پیچھے رہ جائیں وہ لوگ کہ جو اس دوڑ میں جیت چکے تھے. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ یعنی آج جو علی بن ابی طالب ممبر پر بیٹھے ہیں خلیفہ ظاہری بن کر، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں بہت پہلے ایمان لے آیا تھا، سب سے پہلے ایمان لایا تھا،
मौला फरमा रहे हैं कि जो सबसे पहले ईमान लाया था और इब्तदाई दौर में जो ईमान लाया था, जब अली इब्न अबी तालिब तख्त पर बैठे हैं, मिंबर पर बैठे हैं, तो याद रखना कि तुम लोग जो सबसे पहले ईमान लाने वाले थे बहुत पीछे रह जाओगे, और जिनके बारे में तुम ये सोचते थे कि सबसे आखिर में ईमान लाए हैं, ये आगे निकल जाएंगे। और दुनिया ने देखा जमल सिफीन नहरवान में क्या हुआ, वो लोग कि जो पीछे थे ईमान के मरहले पर कहाँ चले गए, और जो पीछे थे आगे निकल गए, और जो आगे थे वो अजीब अंदाज से पीछे चले गए। तारीख जाकर पढ़िए आप कि किस तरह से वो तमाम के तमाम काम हुए। जनाब अमीर के वो ननियाली रिश्तेदार कि जो जनाब अमीर के साथ कदम ब कदम साथ थे, वो पास जंगों में जनाब अमीर के सामने खड़े हुए हैं और जनाब अमीर से दुश्मनी कर रहे हैं। आपने तवज्जो फरमाई कि वो लोग के जो आगे दौड़ में ईमान की आगे जा चुके थे वो पीछे रह गए। लिहाजा ये जुमले कब जनाब अमीर फरमा रहे हैं कि जब जनाब अमीर खिलाफत के तख्त पर बैठे हैं, और अगर कोई गुमराह हो जाए तो इमाम हसन की इमामत गुमराही से बचा सकती है, अगर उसके बावजूद भी कोई गुमराह हो जाए तो जनाब सैयदुश्शहदा की इमामत उसको बचा सकती है, उसके बाद गुमराह हो जाए तो मौका है सैयद सज्जाद का, फिर इमाम बाकर, इमाम सादिक, इमाम मूसा काज़िम, चलते रहिए इमाम ज़माना तक। लेकिन उसके बावजूद इमाम फरमा रहे हैं जनाब अमीर मोमिनीन अभी 11 इमाम आना बाकी हैं। जनाब अमीर फरमाया देखो जो आगे निकल चुके थे वो पीछे रह जाएंगे और जो पीछे रह गए थे वो आगे आ जाएंगे। यानी जो मैं तख्त पर बैठा हूँ इतना कठिन इम्तिहान होने वाला है, इतना मुश्किल इम्तिहान होने वाला है कि बाद के जो आइम्मा आएंगे उनकी इमामत भी इन लोगों को फ़ायदा नहीं दे सकेगी। ये किस मरहले पर है? क्यों? क्योंकि आप अली इब्न अबी तालिब को आबिद ज़ाहिद नेक इंसान समझ रहे हैं। ये कानून इमाम हसन अस्करी का, ये कानून हज़रत इमाम रज़ा का हर ज़माने में ज़िंदा है। इल्ला मन अख़ज़ अल्लाहु अहदहु लिविलायतिना, बचेगा वो कि जिससे खुदा ने हमारी विलायत के अहद पैमान को लिया होगा। तुमने अली इब्न अबी तालिब से बैत ज़रूर की है, तुमने अली इब्न अबी तालिब को मिंबर पर बिठाया है, तुमने अली इब्न अबी तालिब को तख्त पर बिठाया है। लेकिन याद रखो तुम सबकी सोच एक सी नहीं है, तुम में से कुछ ऐसे हैं जो मुझे 2, 4 और 3 रकत का इमाम समझ के बिठाया है। बहुत कलील तादाद ऐसी है कि जो मुझे इमाम बरहक और मंसूस मिन अल्लाह समझते हैं, जो अमीर मोमिनीन के पीछे हत्ता नमाज भी पढ़े, अगर एक आदिल हुक्मरान समझ के पढ़े, इसके मिजाज की वो कैफियत नहीं होगी जो सलमान और अबू ज़र और मैसम और मिक़दाद की है। क्योंकि अख़ज़ अल्लाहु अहदहु लिविलायतिना, खेल सारा ये है, दास्तान सारी ये है, सिलसिला सारा ये है कि खुदावंद तबारक व तआला को अपनी विलायत के अहद पैमान से आशना करवाइए। परवरदिगार देख ले कि मेरे दिल में विलायत है। खुदा को क्या ज़रूरत है कि आप अपने दिल को बताएं कि मेरे दिल में विलायत अहले बैत है? अच्छा सरकार, खुदा को क्या ज़रूरत है कि 5 दफ़ा आप माज़ने पे चढ़ के लाउड स्पीकर खोल के महल्ले वालों की सुबह को नींद ख़राब करें? अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदा को बता रहे हैं, खुदा जानता है, लोगों को बता रहे हैं, लोग सब जानते हैं कि हम मुसलमान हैं, लोग जानते हैं कि हम रसूल खुदा की गवाही देते हैं रिसालत की, बता किसको रहे हैं आप? ये अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह किसको बता रहे हैं? गवाही देने वाजिब है। क्यों तकरार होती रहे, ये लफ्ज़ दिल में उतर जाए, अशहदु अन्न ला इलाहा इल्लल्लाह, तो तवज्जो फरमाई आपने। लिहाजा ये जो बात अब आपने की कि विलायत आइम्मा अलैहिस्सलाम का अहदो पैमान, ये इतना ख़तरनाक और गंभीर मौजू है कि जब आप अपने मुर्दे को भी दफन करते हैं तो कहते हैं ये जो 12 इमामों के नाम ले रहा हूँ इसको सुन और समझ, और इस इन इमामों के साथ, इनकी मोहब्बत के साथ तुम उतरो। कहाँ पर उतरो? कब्र में उतरो। लिहाजा ये विलायत पीछा नहीं छोड़ेगी, पुलिस रात यही विलायत गुजरवाएगी, और वो तमाम की तमाम वाक़ियात जो मैंने आपके सामने पेश किए। अब यहाँ पर फरमाया वल्लाह मा कतम तो वसमतन, खुदा की कसम मैंने एक अलामत भी नहीं छुपाई है। एक एक चीज़ जो ईमान के बिगाड़ की थी, एक एक चीज़ जो माशरे के बिगाड़ की थी और तुम भटक जाओगे सिरात मुस्तकीम से, वो मैंने तुमको बता दिया। और फिर एक अजीब जुमला फरमाया वल्लाह लक़द नुब्बितु बिहाज़ल यौम, खुदा की कसम मुझे खबर दी जा चुकी थी आज के दिन इस तरह से, इस वक्त, इस घड़ी, इस सेकंड मैं मिंबर पर चढ़कर ये बात करूंगा और मेरे सामने तुम लोग बैठे होगे, मस्जिद मदीना होगी, मैं मिंबर पर बैठूंगा, ये मुझे बताया जा चुका था। आपने तवज्जो फरमाई कि जनाब अमीर को बताया जा चुका था, ये जनाब अमीर का है। अब यहाँ पर फरमाया कि देखो युफ्तनून कमा युफ्तनु ज़हब अल-फिज़्ज़ा, तुमको गैबत कुबरा में उस तरह से पिघलाया जाएगा जिस तरह से सोना चांदी को पिघलाया जाता है।
और आइम्मा ने कभी सोने चांदी की मिसाल दी है और कभी गंदम के कीड़ा लगने की मिसाल दी है। मिसालें बहुत हैं। क्या मतलब सोने चांदी को क्यों पिघलाया जाता है? एक कटोरी में डालकर कप में टेम्परेचर दिया जाता है, चांदी पिघलती है, उसके ऊपर से कूड़ा करकट जो नाखालिसियत होती है, जो दूसरी धातें उसमें होती हैं, उसको निकाला जाता है, फिर गर्म किया जाता है, फिर वो दूसरी मिलावट वाली धातें ऊपर आती हैं, उसको निकाला जाता है, यहाँ तक कि फिर सोनार कहता है अब ये खालिस सोना है। जेवर बनवाना से पीतल तांबा मिलवाइए, लेकिन अब ये खालिस सोना है। तो जिस तरह से सोने चांदी को खालिस करने के लिए आग पर दहकाया जाता है, उसी तरह से इमाम फरमा रहे हैं युफ्तन युफ्तन हो, उसी तरह से तुमको पिघलाया जाएगा, तुम लोगों का इम्तिहान होगा। यखलुसुन कमा यखलुसुस ज़हब, और फिर उसके बाद तुम खालिस होगे, जिस तरह से सोना पिघलाए जाने के बाद खालिस होता है। और फिर उसके बाद इमाम ने फरमाया लाबुद्दा मिन अन तुकूना फितनतन, एक फितना एक इम्तिहान ज़रूर ऐसा आएगा। देखिए आप फितना जब कहते हैं तो आप फितना कहते हैं किसी साजिश को, शैतानत को, शैतानी को, एक गलत काम को, शरारत को फितना कहते हैं। नहीं, फितने का लफ्ज़ है फे ते नून, कि जब किसी धात को, मेटल को आग पर रख कर पिघलाया जाए और उसकी नाखालिसियत और उसमें जो मिलावट है वो निकल कर ऊपर आ जाए, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है फे ते नून। इन हालात को, जो नामुनासिब हालात होते हैं, फितना क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसमें मर्द मैदान सामने दिख कर आता है। COVID-19 गुजरा, फितना था, समझ में आ गया कौन मोमिन भाई का इन्फाक के लिए इन्फाक कर सकता है, कौन नहीं। सैलाब आया, खुदा ने फितने में मुब्तला किया, खालिसियत समझ में आ गई कि कौन अपना निवाले को आधा करके अपने मोमिन भाई को दे सकता है, अपने हमवतन भाई को दे सकता है कि नहीं दे सकता। कौन जब अपने कमरे में एसी का बटन दबा के सो रहा होता है सुकून से, तो कितनी दफ़ा वो करवटें लेता है याद में कि मेरे हमवतन, मेरे मुसलमान भाई, मोमिन भाई तकलीफ़ में है। तो ये फितना था। अच्छा, किसी के घर पर लिखा हुआ नहीं आ रहा कि इसने अपने बैंक अकाउंट में करोड़ों रुपया दबा के रखा हुआ है और कुछ भी इन्फाक नहीं कर रहा, कहीं किसी के घर पर लिखा हुआ नहीं आ रहा। इंसान अपनी नज़रों में खूब अच्छी तरह से खुल जाता है कि मेरे अंदर खलूस इतना है और नाखालिसियत इतनी है, गद्दारी धोखा दही इतनी है, निफाक इतना है। इंसान खूब ख़त्म हो गया। हर चीज़ अपने लिए खालिस होती है, हर चीज़ अपने हिसाब से नाखालिस होती है, तो इंसान समझ जाता है। लिहाजा इमाम ने फरमाया कि फरमाया एक फितना ऐसा आएगा कि जिसमें साकित हो जाएगा, गिर जाएगा, कुल बेतानतिन व वली जतिन, हर वो शख्स कि जिस पर तुम तकिया किए हुए होगे, वलीजा, हर वो शख्स। अब वलीजा के लफ्ज़ पर मुझे ज़रा सी गुफ्तगू करने दीजिए। वाव लाम जीम, ये है लफ्ज़ असल में, इसका रूट वर्ड है वाव लाम जीम। इसका मतलब क्या है? दाखिल हो जाना, एंटर हो जाना। किसको कहते हैं वलीजा? यानी ऐसा कोई इंसान जो किसी कौम में आ चुका हो लेकिन उनमें से ना हो। तवज्जो फरमा रहे हैं किसी कौम में ना हो और उनमें दाखिल हो चुका हो, इसको कहते हैं वलीजा। लफ्जी तर्जुमा इसका मतलब ये, जंग खंदक में जो लोग रसूल खुदा के लश्कर में थे, मदीने से निकल कर आए थे, और जब कुफ्फार के लश्कर को देखा तो ये कहा कि खुदा ने और अल्लाह के रसूल ने हमें धोखा दिया, झूठा वादा किया, तो ये मुसलमानों में से नहीं हैं, घुसे हुए हैं मुसलमानों में। फरिश्तों से खुदा ने कहा सजदा कर लो, शैतान ने कहा मैं नहीं कर रहा, यानी इनमें दाखिल था, इनमें से नहीं था। शब आशूर से पहले पहले जो इमाम हुसैन को छोड़ कर गए वो दाखिल थे इमाम के अंसारों में, अंसार में, नासिरों में, लेकिन नासिर नहीं थे, छोड़ के चले गए। यानी जो भी शख्स किसी कौम में ना हो उनमें दाखिल हो। खूब तवज्जो कीजिएगा। लिहाजा इस वक्त अगर आवाज़ आए बाहर से हज़रत हुज्जत सलामुल्लाह अलैह कि मैं ज़ुहूर कर चुका हूँ, कि मैं ज़ुहूर कर चुका हूँ मक्के में, इंशाल्लाह के सब जाएं और आपकी दुआ से मैं भी जाऊं। लेकिन अगर कोई यहाँ पर 2, 4, 5 जमा तफरीक माइनस प्लस करता रहे, कैलकुलेटर निकाले कि बिजली का बिल सुबह को जमा कराना है,
कल गैस का बिल, परसों बच्चे की फीस है स्कूल की, ए लेवल का एग्ज़ाम, ओ लेवल का एग्ज़ाम। तो ये था तो बचपन से फर्श अज़ा पर, मातम भी करता था, ज़बरदस्ती घुसा हुआ था नहीं इनमें से, यह है वलीजा। लिहाजा आखिरी छलनी कब चलेगी, जब आखिरी तौहीद की छलनी कब चलेगी, जब तौहीद का आखिरी मालिक आएगा यानी हज़रत हुज्जत। आपने तवज्जो फरमाई कि अमीन मोमिनीन के साथ भी यही दुख है कि जब अमर इब्न हमिक खुज़ाई ने आकर मौला कायनात से गुफ्तगू की कि मैं जो हुक्म दें करूँगा, वाक़या तवील है मैं उसमें नहीं जाना चाहता, तो मौला ने फरमाया काश मेरे शियों में तुझ जैसे 100 होते, काश मेरे शियों में तुझ जैसे 100 होते। आप तवज्जो फरमा रहे हैं इस बात पर। तो इंसान पना मांगे कि हम वलीजा ना हों, दाखिल हैं मोमिनीन में, अपनी आदात और अतवार और रिश्तेदारियों और शादी और निकाह और नमाज जनाजा के तरीक़े से, नमाज के तरीक़े से, लेकिन क्या वाकई मैं वाकई विलायत अली इब्न अबी तालिब पर हूँ? तो मौला फरमाते हैं एक फितना ऐसा आएगा जो ज़बरदस्ती घुस बैठा है ना, 18 ज़िलत की चलाती धूप का दावा कर रहा है कि हम भी वहाँ थे, तो एक छलनी चलेगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, पता लग जाएगा कि कौन वाकई फरिश्ता था और कौन वाकई फरिश्तों के भेस में फरिश्तों के साथ था। कुल वली जतिन व बेतानतिन, बेताना उसको कहते हैं जिस पर आपका सहारा हो, जिस पर आपका सहारा हो। अच्छा, अब यहाँ पर इमाम ने फरमाया हर वो शख्स जिसको तुम समझते थे ये तो पढ़ा लिखा आदमी था इतना, ये भी चला गया, इसके अकायद भी बिगड़ गए, इसने करबला के साथ क्या किया, ये इमाम हुसैन के साथ क्या कर रहा है, ये दीवाना पगला इंसान कह रहा है बेवकूफ़ अहमक नादान, हमने प्यास को याद रखा मकसद को भूल गए, इसकी अकल पर पत्थर कब पड़े, ये क्यों बावला हो गया कि कह रहा है कि हमने प्यास को याद रखा। ये इमाम ज़माना की फ़िक्र से टकरा रहा है। हज़रत हुज्जत जब ज़ुहूर करेंगे तो कहेंगे इन जद्दी अल हुसैन कतलहु अतशाना, मेरे जद हुसैन इब्न अली को प्यासा शहीद किया गया, और ये सूडो इंटेलेक्चुअलिज्म का मुजाहरा करते हुए आप मकसद को याद रखिए, प्यास जख्म गिनना इडियोटिक्स और नॉनसेंस, बकवास, बिल्कुल गलत बात। अपने अकायद की इस्लाह कीजिए और दुआ कीजिए कि खुदा आपको इमाम हुसैन की प्यास पर ईमान के साथ मारे और इसी प्यास पर अकीदे के साथ उठाए, मामूली चीज़ नहीं है ये। और आप, कल मैंने कहा कितनी गुमराहियाँ ऐसी हैं कि जो कुरान की आयत की सजावट के जरिए जहनों को गुमराह करते हैं, ये इमाम फरमा रहे हैं। कुरान की आयत सरकार, हिस्ट्री को तो छोड़ दीजिए, हदीस का तो फिर कोई जगह ही नहीं है यहाँ पर। और फिर फरमाया कि यहाँ तक कि वो इस फितने में गिर जाएगा, इस फितने में गिर जाएगा, मैं यशक को शारा बेशारतैन, जिसकी अकल इतनी ज़बरदस्त होगी, जिसकी अकल इतनी ज़बरदस्त होगी कि जो एक बाल को दो हिस्सों में तकसीम कर सकेगा ना, उस जिसकी अकल इतनी ज़बरदस्त होगी वो भी गिर जाएगा, इस फितने में बर्बाद हो जाएगा। और आज जिस इमाम का जिक्र मैं कर रहा हूँ मुसलसल, मालूम ना आप कई दफ़ा आप बहुत हार्श वे में बात करते हैं, आप बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, मैं तकल्लुफ़ से काम नहीं ले सकता सरकार, ये मेरे घर का मसला नहीं है कि आपने कहा कि उधर वाले घर में रहते हैं मौलाना, इधर वाले आपके वालिद फलां इदारे में काम नहीं करते थे, मैंने कहा नहीं, मेरे वालिद फलां इदारे में मुलाजमत करते थे। अच्छा ठीक है, हल हो गया। यहाँ आपकी कब्र व क़यामत का मसला है, आप समझिए इस बात को। ये जानबूझ कर इस तरह से बात करता हूँ ताकि बच्चे कहेंगे मौलाना को हुआ क्या, कहते रहे कि मौलाना हार्श हो जाते हैं, कहते रहे मौलाना गुस्से में आ जाते हैं, जुमला ठुक कर घुप जाएगा और अपनी मेखे गाड़ लेगा चारों आपके दिमाग में। याद रखिए, जब वो जो रिवायत मैंने पढ़ी है, कल मैंने आपके सामने पढ़ी, इज़ा फुकिद अल खामिस मिन वुलदिस साबे, सातवें का पांचवा बेटा जब गायब होगा तो तब इंतज़ार करना जरूर, पढ़ी थी रिवायत। रावी ने पूछा था वहाँ पर कि ये है कौन, कहा कि इन बकई तुम, अगर तुम बाकी रहे तो तुद्रकू ना हूँ, तो तुम उसे दर्क कर लोगे अगर तुम्हें ज़िंदगी दी खुदा ने। तो रावी पूछता है इमाम मूसा काज़िम से इसके बारे में बताइए, ये बारहवां होगा क्या? इमाम ने फरमाया उकूलुकुम यखसरुन अन ज़ालिक व अहलामुकुम तज़ीकु अन हमलेहा। सातवें इमाम फरमा रहे, जब सातवें इमाम से उसने पूछा ये बारहवें की ज़रा बताइए तो ये बारहवां होगा कैसे, इमाम ने कहा तुम्हारी अकल उसको संभाल ही नहीं सकती
और तुम्हारी सोच में और वहम गुमान में वो नहीं समा सकता। मैं क्या बताऊँ बारहवा कौन है? खूब तवज्जो कीजिएगा, हम उस हस्ती के बारे में बात कर रहे हैं, उस हस्ती के बारे में शब कदर में सरकार मलाइका नाज़िल हो रहे हैं जिसकी खिदमत में, आप उसके बारे में क्या बात करेंगे? लिहाजा दुरूद भेजे मोहम्मद आलमी जी। बेटा टिशू नहीं है, टिशू टिशू पेपर नहीं है। लिहाजा इमाम ने फरमाया वो शख्स, वो शख्स जो एक बाल को दो हिस्सों में तकसीम कर लेगा, कितने प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट होंगे इसके पास, कितनी कारस्तानियाँ होंगी, कितना बड़ा साइंटिस्ट होगा ये, कितना बड़ा इंजीनियर और डॉक्टर होगा, एक बाल को दो हिस्सों में तकसीम कर सकता है जो, है ना। इमाम फरमा रहे हैं हत्ता वो जिसमें ये ताकत होगी वो भी फितने में बर्बाद हो जाएगा। हत्ता ला यबका इल्ला नहनो वशियातुना, हम बाकी रहेंगे और हमारे सच्चे चाहने वाले बाकी रहेंगे। तो सच्चे चाहने वाले मौला आपके कौन हैं? इमाम कहेंगे दोबारा से जाओ घूमकर मेरे दादा इमाम रजा की हदीस पढ़ो कि हमारी विलायत पर कार बंद रहना, जाओ जाकर हमारे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की हदीस पढ़ो। मौला फरमाएंगे कि जहाँ पर इमाम हसन अस्करी फरमा रहे हैं अखज़ल्लाहु वहदहु लिविलायत, है ना, कि जिससे खुदा हमारी विलायत का अहद लेगा, ला यबका बाकी नहीं रहेगा, इल्ला नहनो वशियत होना, हमारे खालिस चाहने वाले और हम बाकी रहेंगे। अब आपने तवज्जो फरमाई कि जितनी भी चीज़ें आपको इमाम के रस्ते से जोड़ कर रखें उनको गिनते रहिए, लिस्ट बनाइए। हवाई जहाज़ उड़ने से पहले पायलट के पास, कैप्टन के पास चेकलिस्ट होती है, वो कहता है ये ठीक है, ब्रेक फलां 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 चीज़। अब जितनी भी चीज़ें, मुझे तो उड़ाना नहीं आता, बस यही पता है कि ये टिक मार्क करता रहता है, चेक करता रहता है, एक भी चीज़ को चेक ना करे, कहा इसको चेक करो और उसके बाद। तो ये तमाम चीज़ें आपको चेक करनी पड़ेंगी, अपनी ज़िंदगी में लानी पड़ेंगी। कैसे आएंगी मौलाना? हमें तो हदीसें नहीं पता, यही वजह थी कि ग्यारहवें इमाम ने फरमाया कि दुआ करते रहो बारहवें के लिए, बारहवें के लिए दुआ करोगे तुम, वो तुम्हारी जानिब अपने नूर को नाजिल फरमाएगा। ये आगे चलिए, अब फिर फरमाया, अब ये हदीस में तकरीबन वही चीज़ है। और उसके बाद अब जो जुमला है ये बड़ा अजीब जुमला, गहरा जुमला है, सूरह जासिया की 18वीं आयत कि जिसमें परवरदिगार फरमा रहा है कि हबीब हमने तुम्हें अला शरीयत मिन अल अम्र, हमने अपने अम्र के सिलसिले में हमने तुम्हें शरीयत पर रखा। सूरह जासिया की 18वीं आयत। अब मैं उस आयत को नहीं पढ़ूंगा, बात फिर लंबी हो जाएगी। आप शरीयत कहते हैं, आप शरीयत इस्लामिया, आप अम्र इस्लामिया नहीं कहते। शरीयत का माना क्या है सुनिए ज़रा। शरिया कहते हैं दरिया की उस जगह को कि जहाँ बग़ैर रस्सी के डोल के आप बैठकर पानी पी सकें। कभी दरिया क्लिफ के साथ होता है, 90 डिग्री की दीवार है, आप यहाँ नहीं बैठ सकते। कभी बड़ा किनारा, बड़े धीरे धीरे आराम से एंगल उसका शार्प हो रहा होता है और एकदम से गहरा नहीं होता, है ना। मतलब आप 5-6 फिट आगे, 10 फिट 20 फिट आगे चलते हुए जाएं तो आपकी कमर तक पानी आएगा, तो आप घबराते नहीं हैं। आप जाते हैं, बैठते हैं और चुल्लू में पानी लिया पी लेते हैं। इसे कहते हैं शरिया, जहाँ से मुमकिन हो। खूब तवज्जो कीजिएगा आप और फिर समझिए शरिया अहले बैत के दीन को। खूब तवज्जो इस बात को तवज्जो से सुनिएगा। तो शरिया का मतलब क्या है कि जिस दरिया से आप, दरिया का वो मकाम कि जहाँ से आप बैठ के पानी पी लें। ये दरिया ऐसे जहाँ से निकलता है ठाटे मारता हुआ, दो हैकल गौल पैकर पत्थर उनसे टकराता हुआ, वहाँ आप चुल्लू भर ही नहीं सकते, आप दरिया के नज़दीक नहीं जा सकते, पाँव फिसलने का ख़तरा है, वो शरिया नहीं है। शरिया कहाँ पर है? जब दरियाए सिंध मैदानी इलाकों में आए। अब आप पूरा पंजाब, अपर पंजाब, लोअर पंजाब देख लीजिए, दरियाए सिंध, हैदराबाद, सुजावल ठट्टा, यहाँ पर कई जगह आपको, यहाँ पर भी शरिया हर जगह नहीं है, जहाँ पर आप बग़ैर रस्सी डाले, बग़ैर किसी खौफ के हाथ डाल के पानी पी सकें, है ना, वहीं बैठता है ना आदमी जहाँ बैठने की जगह हो। शरीयतिन मिनल अम्र, हमारा अम्र है आलम गैब में, उस तक तुम पहुँचोगे इसी फ़िक्ह अहले बैत के ज़रिए। यानी तुम जो हमारी तौहीद के दरिया में, ये मेरे अल्फाज हैं, तौहीद के दरिया में चुल्लू नहीं डाल सकते तुम, तुम कहाँ, तुम्हारे चुल्लू कहाँ। तुम अगर हमारी तौहीद से मुत्तसिल होना चाहते हो ना, अला शरीयतिन मिनल अम्र, अगर तुम हमारी तौहीद से मुत्तसिल होना चाहते हो तो देखो मकाम गैब पर मत आना जहाँ पे दरिया सिंह ठाटे मार रहा है, जगह नहीं मिलेगी पीने की। देखते रहोगे खौफ दिल में बैठ जाएगा ठाटे मारते हुए दरिया को देखकर, पानी नहीं पी सकते।
आओ नीचे आओ, परवरदिगार कितना कहेगा हिमालय से नीचे आओ, और कितना कश्मीर से नीचे आओ, और नीचे आओ दरिया जेहलम दरिया नीलम, नीचे आओ नीचे आओ अपर पंजाब में आओ। अब जब यहाँ आए जहाँ पे मैदानी इलाके में दरिया बहुत धीमे धीमे बह रहा है, परवरदिगार अब जाकर चुल्लू डाल के पानी पी लूँ, कहा कि नहीं देखो गहरा ना हो पैर ना फिसल जाए, जमीन ऐसी हो जहाँ कदम जमे रहें और जब वापस आना चाहो तो निकल कर आ सको दलदल ना हो। लिहाजा फिक्र हजरत इमाम सादिक फिक्र हजरत मोहम्मद बाकर ऐसी है कि सुकून से तुम चुल्लू को डालो इस फिक्र आइम्मा मासूमीन के जरिए और आलम तौहीद का सफर और सैर इस फिक्र के जरिए करो। अगर ये शरिया ना हो अम्र इलाही तक नहीं पहुंच सकते, तौहीद की तजल्ली तक नहीं पहुंच सकते। सरकार मेराज हुई कोई गया क्या हुआ कुछ नहीं पता, जा सकते हैं आप नहीं जा सकते, मैं नहीं किसी को नहीं पता। अगर ना बताएं पांचवें और छठे इमाम वहां हुआ क्या आपको पता चलेगा? लिहाजा शरीयत नाम नहीं है दीन का, शरीयत नाम है कि दीन इलाही में तजल्लियात तौहीदी इलाही में दाखिल होने का वो मकाम कि अब इससे आसान कुछ नहीं था। ये दो रकत नमाज जो मैं सुबह की पढ़ता हूं और आप पढ़ते हैं, ये जो टूटी फूटी चार रकत नमाज जोहर की पढ़ता हूं, परवरदिगार एक रकत कर देता, दुकान बंद करके आए, ऑफिस को ताला लगाया, फोन आ रहा है मैसेजेस आ रहे हैं, एक बजे का वक्त है, आधी रकत कर देता, खुदा कहेगा देखो यहां पर बात हकायक की है, रियलिटीज की है, एक्चुअल वैल्यूज की है, यहां तुम्हें मराहिल तौहीदी में जाना है, हम क्या करें, हम इससे कम नहीं कर सकते क्योंकि हमारी जात है हकीकत की बुनियाद पर, हम अपने हाथ से कुछ नहीं कर सकते। तवज्जो फरमाई मेरे नौजवान बच्चों ने। लिहाजा इमाम ने अब सुन लिया आपने, अब मैं तर्जुमा करते हुए आगे निकल जाऊंगा। इमाम ने फरमाया लतुम हसन या शियात आले मोहम्मद, तुम्हें तमहीस यानी तुम्हें खालिस किया जाएगा ए आले मोहम्मद के शियों, यानी आले मोहम्मद के जो शिया हैं वो चौकन्ने रहें होशियार रहें, उनका इम्तहान लिया जाएगा। मुसीबत अब आन पड़ी है, आले मोहम्मद के जो शिया हैं उनके लिए मुसीबत आ गई है कि उनका इम्तहान लिया जाएगा। तमहीस अल कुहल फिल ऐन, जिस तरह से आँख से सुरमा गायब होता है ना उस तरह से तुम्हारा इम्तहान लिया जाएगा। व इन साहिब अल ऐन यदरी मता यकौल कहल फिल ऐन, आँख वाले को पता है कि मैंने कब सुरमा लगाया, आँख वाले को पता है कि मैंने कब सुरमा लगाया, लेकिन वला यालम मता यखरुज मिन अल ऐन, उसे ये नहीं पता होता कि जो सुबह को सुरमा लगाया था वो धीरे धीरे कब आँख से निकल गया। ये तो मुझे पता है कि दीन आले मोहम्मद में मैं हूं, लेकिन ये मुझे नहीं पता लगेगा कि कब मैं निकल गया। लिहाजा अब यहां पर आइए, कदा लेकर युस्बहुर रजुल, इसी तरह से एक शख्स हमारा चाहने वाला सच्चा पक्का सुबह करेगा इस हाल में। किस हाल में? ये है वो नुक्ता जिसके लिए मैंने आपको जहमत दी, अला शरीअतिन मिन अम्रना, हमारे अम्र की शरीयत पर, यानी हमारा अम्र तुम्हारे पास नहीं है, हमारे अम्र में दाखिल होने का रास्ता ये हमारा हराम और हलाल है, हमारे अम्र में दाखिल होने का रास्ता ये हमारा अखलाक अहले बैत है, हमारे अम्र में दाखिल होने की चीजें यही हैं जो हमने तुम्हें बताई, ये हमारा अम्र नहीं है, हमारे अम्र से निकला हुआ ये दरिया का किनारा है जिसके किनारे बैठ कर तुम चुल्लू भर कर विलायत के शरबत से लज्जत ले सकते हो। यहां तक बात खत्म हो गई, ठीक है। इसका मतलब यह है कि ये कैसे बचे इंसान, अहद दीजिए खुदा के साथ मुआहदा कीजिए विलायत का। इमाम ने फरमाया हमारे गम में गमगीन रहो हमारी खुशी में खुश रहो। आप समझते हैं अब मराज उलमा जब उनके दोस्त होते थे बास जो मस्जिदें पढ़ते थे मसाइब पढ़ते थे, मर्जे बैठा है अकेला दोस्त मिलने आया, कहा कि मुहर्रम के अय्याम में शब शहादत है रोज़ शहादत है शब जुमा है, अच्छा आज जो दिन है वो जुमे का दिन है असर जुमा है इमाम ज़माना का, अच्छा कोई अय्याम अज़ा नहीं है मर्जे के पास, चार जुमले मसाहिब के पढ़ो। भाई ये क्या बात हुई अजीब, ये मर्जे को पता है कि मसाहिब का मौका जुमे का दिन है, इमाम ज़माना के बारे में कुछ पढ़ो ताकि गिरिया करें। मर्जे हरीस है तम्मा है लालची है, किस सिलसिले में? मारिफ अहले बैत के सिलसिले में। कोई मौका दो मिनट बैठे हो गुफ्तगू कर ली हाल अहवाल पूछ लिया
कभी, अब कोई नहीं है, महफिल का तकाजा है, महफिल ईजाब कर रही है, जरा चार जुमले मसाहिब के सुना दो, दो शेर मसाहिब इमाम हुसैन के सुना दो। लिहाजा आप अपने घरों में मस्जिद जो मैंने कहा कि किया कीजिए मुख्तसर तरीन, बच्चों को घर के तमाम लोगों को बिठा कर अफराद खाना को और चार पाँच जुमले मसाहिब के पढ़िए। अब यहाँ पर ये बात हो तो गई, वो कहते हैं लैसत बिअव्वल क़ारूरत कुसरत फिल इस्लाम, ये पहला शीशा नहीं है जो टूटेगा इस्लाम में, तो आज फिर पाँच दस मिनट देर हो जाए तो कोई हर्ज नहीं है। मैं ये खुतबा इमाम रज़ा का पूरा खुतबा नहीं है, एक टुकड़ा है। अब इमाम ज़माना पर बात हो रही है तो दुआ कीजिए। अब आप ये आज की बात जहन में है ना सारी, अब नतीजा देकर इस खुतबे को इंशाल्लाह कल पे रखते हैं, छोड़ दीजिए इसको, इस खुतबे को कल पे रखते हैं, कल पढ़ लेंगे इसको किसी तरह से इंशाल्लाह, कि जिस पे इमाम रज़ा अलैहि सलाम ने गुफ्तगू फरमाई है इमामत पर। अब मैं आपसे एक बात कहता हूँ, ये तमाम चीज़ें आपने सुनी, हमारी विलायत पर साबित कदम रहना है ना, सुना आज आपने बात, और विलायत का अहद व पैमान देना ये भी आपने सुना, हमारी खुशी में खुश हमारे गम में गमगीन, हमारे शियों में से रहना, तुम्हारा इम्तहान लिया जाएगा, ये सब चीज़ें, हत्ता ला यबका इल्ला नहनु व शियतुना, सब गिर जाएंगे, हर वलीजा हर बेताना जो बालों को दो टुकड़े कर सकता है, इतना ज़्यादा इतनी ज़्यादा अकल जिसकी होगी हमारे चाहने वालों में से, वो भी फना हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, मगर जो हमसे जुड़ा रहे। ये सब सुना आज आपने, अब क्या किया जाए, परेशानी की बात तो है। अब ये इस जुमले को सुनकर, ये जो मैं इतनी देर से गुफ्तगू कर रहा था आपके सामने, तो दो बातें समझ में आईं। अब समझ में आएगा कि गैबत कुबरा और मोमिनीन, यानी बार बार इमाम का जिक्र करो, नमाज में अल्लाहुम्म कुल्ले वलीयक पढ़ो, इबादत करो, उमरे पे जाओ, मुस्तहब भी हज पे जा रहे हो, इमाम की नियाबत में जाइए, मुस्तहब रोज़ा रख रहे हैं इमाम की नियाबत में रखिए, तिलावत कुरान कर रहे हैं इमाम ज़माने की नियाबत में कीजिए। क्या मतलब, तमाम नूर के अफ़ाल नूरानी अफ़ाल इमाम के पास भेजिए, ये वो हस्ती हैं कि इनके पास जो नजिस जाता है पाक होकर आता है, तो जब आप अपना नूर भेजेंगे तो वो नूर जब आप तक दोबारा वापस आएगा तो अब ये वो नूर नहीं रहेगा जो आपने भेजा, अब ये वो नूर होगा जो हज़रत हुज्जत की तरफ से तोहफा बनकर आएगा। लिहाजा अगर ये बात आपने समझ ली, اللهم صل على محمد وعلى آله आपकी समझ में आएगा कि किसी हद तक इल्ला मन वफ़क़हुल्लाहु लिद्दुआए बिताजील फरज, मगर यह कि जिसको खुदा तौफीक दे कि मेरे बेटे हजरत महदी के लिए मुसलसल दुआ करता रहे। अब आपकी समझ में आएगा कि इमाम ज़माने से दुआ करने का फलसफा क्या है, अब आपकी समझ में आ गया। अच्छा, जिंदगी तशय्यो, सच्चा चाहने वाला, अहले बैत से जुड़ो, विलायत का अहद व पैमान दो खुदा को, हमारी खुशी में खुश रहो। मुसलसल मैं तकरार कर रहा हूँ, ताज़े हो जाए, ताज़ा हो जाएं ये बातें जो पूरी एक घंटे की तकरीर है। अब अगर आपने यहाँ तक सुन लिया तो अब आप जाकर दरख्वास्त है मेरी, इस तकरीर को जहन में रखकर मफाती खोलिएगा, 10 मुहर्रम को जो ज़ियारत आशूरा पढ़ी जाती है उसके तर्जुमे को पढ़िएगा, इस पूरी तकरीर की जो रोशनी और नूर है ये वहीं से लिया गया है। अल्लाहुम्मा जुअल महया या महया मोहम्मद व आले मोहम्मद, परवरदिगार मेरी ज़िंदगी को मोहम्मद आले मोहम्मद की ज़िंदगी करार दे, मेरी मौत को मोहम्मद आले मोहम्मद की मौत करार दे। ये नहीं कि लिव लाइक अली डाई लाइक हुसैन, किसने दिया तफरीक करने का हल, जब पांचवा इमाम ये नहीं फरमा रहा तुम क्यों कह रहे हो, तुम होते कौन हो जो हुसैन इब्न अली की जिंदगी को कहो, मौत ऐसी अच्छी थी जिंदगी वो, हमें औकात देखो अपनी, कद काट देखो, निजासत का पलंदा और टोकरा, किसने तफरीक करने का हुक्म दिया है। हमारे दीन का अकीदा ये है, अल्लाहुम्मा अमितनी अला मा मात अलैहि अली इब्न अबी तालिब व अहयनी अला मा अहयैत अलैहि अली इब्न अबी तालिब, परवरदिगार मुझे मौत दे अली वाली, जिंदगी दे अली वाली, जुम्मे के दिन ताकीबात नमाज में पढ़ो जाकर, देखो मफाती में हदीस में क्या है। यहां पर आए, अब आपने तवज्जो की, कोई नहीं बचेगा फितने में बर्बाद होने से मगर हम और हमारे सच्चे चाहने वाले, कि अब जो कहा जा रहा है परवरदिगार मेरी जिंदगी भी आले मोहम्मद की, मेरी मौत भी आले मोहम्मद की, जिंदगी तो आले मोहम्मद की समझ में आ गया, मौत आले मोहम्मद की होगी तो क्या मिल जाएगा। मौत वो मरहला है कि जिसका एक रुख है आलम दुनिया की तरफ, एक रुख है आलम बरज़ख की तरफ, दुनिया की तरफ जो रुख है उसमें मोहम्मद आले मोहम्मद के कब्जे में तुम रहे, जिंदगी गुजारी आले मोहम्मद मारी, अब जब बरज़ख में जा रहे हो
تو موت بھی تھی محمد آل محمد والی، لہذا برزخ بھی آل محمد کی، موت بھی آل محمد کی، زندگی بھی آل محمد کی، یہ ہے وہ مرحلہ جہاں فتنے سے بچ سکو گے۔ اور پھر اس کے بعد جو دعا مانگتے ہیں، پروردگار مجھے اٹھا رکھ کس کے ساتھ، کس کے، جو میرا بارواں آئے گا، ما امام منصور من اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ، جو رسول خدا کا بیٹا ہوگا، ہر وہ شخص جو آل محمد کے خون کا انتقام لینے کا نعرہ بلند کرے اس کے ساتھ نہیں اٹھنا۔ ما امام منصور، وہ امام جس کی تو تائید کرے۔ اچھا کبھی کوئی مومن دھوکہ کھا سکتا ہے، خدا تائید کر تو رہا ہے تو ان کے ساتھ اٹھ جاؤ؟ نہیں، من اہل بیت محمد، رسول خدا کے گھر والوں میں سے ہوں، اس کے ساتھ مجھے اٹھا۔ اور پھر اس کے بعد چھٹے امام کی حدیث بھی ہے، جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ اللہم ثبتنی، پروردگار میرے قدموں کو ثابت قدم فرما، سجدے میں جا کر زیارت عاشورہ، یوم الورود، قیامت میں جب میں آؤں تو میرے قدموں کو ثابت قدم رکھ۔ کس کے ذریعے؟ امام حسین کے ذریعے، ان کے ساتھ رکھ کہ جو حسین ابن علی کے اصحاب ہیں۔ اچھا خوب توجہ کیجئے گا، آپ نے کہا زیارت عاشورہ میں زندگی آل محمد کی، موت آل محمد کی، تو آپ کی زندگی بھی ہو گئی آل محمد کی، آپ کی موت بھی ہو گئی آل محمد کی، تو پھر یہ دعا مانگنے کی تکی نہیں کوئی کہ پروردگار مجھے قیامت میں حسین ابن علی کے ساتھیوں کے ساتھ میرے قدم کو مضبوط کر۔ بھائی جب زندگی آل محمد کی ہو گئی تو زندگی ہے پیش خیمہ تمہید برزخ کی، جب میں آل محمد کا دنیا میں ہو گیا تو پھر خود بخود میری موت اور میری قبر آل محمد والی ہو گئی۔ کہا کہ نہیں، موت کی بھی دعا کرو آل محمد کی۔ اچھا موت آل محمد والی ہو گئی تو اب کوئی دعا مانگنا فضول ہے؟ کہا کہ نہیں، قیامت تک کا انتظار کرو اور دیکھو، کہو کہ میرے قدموں کو خدا اس طرح سے ثابت قدم رکھے، مع الذین بذلوا وجهم دون الحسین علیہ السلام، ان لوگوں کے ساتھ کہ جنہوں نے کربلا میں خون بہایا۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی عقیدہ صحیح رکھو، کوئی شہید کربلا کے شہداء کے قدموں کی خاک کے برابر نہیں ہو سکتا، ان کے ساتھ رکھنا مجھے۔ بھائی جب زندگی موت آل محمد کی ہو گئی تو گھبرا کیوں رہے ہو؟ نہیں، یہ بات اس بات کی دلالت کر رہی ہے کہ مومن کبھی بھی جتنی بہترین زندگی گزار لے دنیا میں، جتنی اچھی زندگی گزار لے، آل محمد کی شفاعت سے کبھی بھی بے نیاز نہیں ہوتا۔ بلند ترین تقوی کے مرحلے پر پہنچ جاؤ، آل محمد سے دور نہیں ہوگی۔ آج شب ہفتوں میں سفر ہے، ساتویں سفر ہے، اور روایت کے مطابق سبط اکبر، رحانت رسول، ثمرت و فواد السیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، یعنی امام حسن مجتبیٰ کی شب شہادت ہے۔ ایران اور عراق میں مراجع قم و نجف 7 صفر کو حضرت امام مجتبیٰ کی شہادت مناتے ہیں۔ یہ شہزادہ بہت مظلوم ہے، یہ شیعوں کے گھر میں بھی مظلوم ہے، بخدا یہ امام باڑوں میں شہزادہ مظلوم ہے۔ بینر لگتے ہیں جب تو تمام اصحاب کے نام کے بینر ہوتے ہیں آئمہ کے، بہت کم دیکھا گیا کہ امام حسن کے نام کا بھی بینر ہو۔ یہ شہزادہ عجیب مظلوم ہے، شجاعت ایسی کہ جناب امیر نے گواہی دی، سخاوت ایسی کہ کریم اہل بیت، حلم امام حسن معروف، جودہ بنت اشعث کہ جس کا باپ اشعث ابن قیس امیر مومنین کا دشمن، اس نے امام کو زہر دیا، امام مجتبیٰ کو، روزے سے تھے، آپ نے شربت تناول فرمایا، پس ایک دفعہ امام کی حالت بگڑنے لگی۔ ہر امام کو جو زہر دیا جاتا تھا اس کی مختلف اثرات اور تاثیر ہوتی تھی، کبھی امام کو زہر دیا گیا امام کے بدن کا گوشت لاغر ہو گئے امام، کبھی زہر دیا گیا چلنے پھرنے سے معذور ہو گئے امام، کبھی زہر دیا گیا بدن کا رنگ متغیر ہو گیا۔ امام محمد تقی علیہ السلام کو زہر دیا گیا، جب امام نے زہر پیا تو پیاس کی شدت کے ساتھ امام شہید ہوئے۔ امام حسن کو جو زہر دیا گیا تو ایک دفعہ اس نے اندرونی اعضاء و جوارح کو عجیب انداز سے زخمی کیا، اور ایک دفعہ امام کی طبیعت بگڑی اور امام کو خون کی قے ہوئی۔ علماء بیان کرتے ہیں کہ جب جناب زینب کو جب خبر ملی تو بی بی زینب تشریف لائیں عیادت کے لیے، یہ مورخین نے لکھا ہے کہ امام حسن مجتبیٰ نے اپنی حالت کو اس طرح سے کر لیا کہ بہن سمجھ نہ پائے
कि भाई को खून की कह हुई है। यानी आप देख रहे हैं कितनी मोहब्बत है इमाम हसन को जनाब ज़ैनब से। उस हालत में इंसान को याद नहीं रहता, कुछ समझ में नहीं आ रहा होता, नकाहत का आलम ऐसा होता है। मैं कहूँगा इमाम हसन मुश्तबा, काश आप शाम गरीबा में होते। यहाँ आप ये नहीं चाहते कि बहन समझ जाए खून की कह हुई, लेकिन वहाँ बीबी ज़ैनब ने बनी हाशिम के जवानों के जनाजे देखे। बस एक दफ़ा इमाम हसन ने वसीयतें करना शुरू की, और कल ही का दिन था, एक दफ़ा वसीयतें की और इमाम इस दुनिया से रुखसत हुए। बनु हाशिम पर एक अजीब गम गुस्से की हालत तारी। वसीयत के मुताबिक मौला हुसैन ने गुस्ल दिया, कफन दिया, और एक दफ़ा नाना के रोज़े की तरफ दफन के लिए लेकर गए, रुकावट डाली गई। यानी अजीब सिलसिला है कि जो दोनों शहजादे राकिब दोशे रसूल थे, एक जो राकिब दोशे रसूल था जब करबला में घोड़े से ज़मीन पर आया तो उसका बदन तीरों पर मुअल्लक थी, और जो दूसरा राकिब दोशे रसूल था जब वापस घर में आया तो ताबूत पर तीर लगे थे। अजीजों, अगर कोई शख्स दुनिया से जाए हादसे की वजह से और कफन पर उसके खून का धब्बा हो तो घर में बहनों को, जौजा को, बेटियों को नहीं दिखाया जाता कि दिल बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। मुझे नहीं पता कि जब इमाम मुश्तबा का ताबूत आया होगा और बीबियों ने देखा होगा कि तीर पैवस्त हैं, किस दिल से बर्दाश्त किया होगा। बस एक दफ़ा दोबारा जनाजे को तैयार किया गया, आपने गिरिया किया, रसूल खुदा आपके इस गिरिए का आपको अजर दे, बहुत मजलूम शहजादा है। इस शहजादे ने मादर गिरामी का हाथ थाम कर जब मस्जिद से वापस आ रहा था, यही शहजादा था कि जिसने उस मंजर को देखा कि जिसके बाद माँ की उस चादर को देखा जिस पर गली की गर्द व गुबार लगी हुई थी। इमाम हुसैन उतरे कब्र मुतहर में, जसद मुतहर को कब्र में रखा और एक शेर पढ़ा, मरसिया कहा कब्र नहीं, आउद हिनुरासी व अतीब लहियती, मैं अपने आप को खुशबू लगाऊं भैया हंसूं और सर में अपने तेल डालूं। भैया के जनाजे से मुखातब में कहा, भैया हसन, लुटा हुआ शख्स वो नहीं है कि जिसका माल लुट जाए, लुटा हुआ शख्स वो है कि जो तुझ जैसे अजीज चहीते मोहब्बत करने वाले भाई को अपने हाथों से कब्र में रखे। ये जुमला कहा, बकी में कब्र मुतहर से निकले, कब्र पर मट्टी डाली, ये नहीं कहा मेरी कमर टूट गई। ये कब कहा? जब अब्बास के लाशों को देखा। बकी ने क्यों ना कहा? इस वजह से नहीं कहा कि कब्र हसन के बाहर अब्बास मौजूद था, अब्बास का सहारा था, लेकिन जब अब्बास घोड़े से जमीन पर गिरे तो मौला हुसैन पे सहारा रह गए, अब हुसैन का कोई सहारा न रहा। اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد.